हेलो गाइस, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल ऑनलाइन सीखे पर। गाइस, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इनकमिंग कॉल आने पर वीडियो सॉन्ग कैसे लगाते हैं। जी हाँ गाइस, जब भी आपके पास कोई कॉल आती है तो आपने जो भी सॉन्ग लगाया होगा वो आपकी स्क्रीन पर चलने लगेगा। चलिए देखते हैं ये किस तरह से वर्क करता है। एक यारी यही अरदास है मेरी। तो चलिए फिर मैं आपको बताता हूँ कि इसको कैसे इंस्टॉल करेंगे और इसको कैसे सेट करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिए। तो गाइस, सबसे पहले हम अपना प्ले स्टोर खोल लेते हैं और प्ले स्टोर खोलने के बाद हम यहाँ पर सर्च करते हैं इनकमिंग वीडियो कॉल रिंगटोन। जी हाँ गाइस, इसको हम सर्च कर लेते हैं तो हमारा ये लिस्ट में आ चुका है। ये हमारा तीसरे नंबर पर है। इसको हम इंस्टॉल कर लेंगे। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसको सिंपली यहाँ से इंस्टॉल कर लेंगे और इंस्टॉल करने के बाद थोड़ा सा वेट करते हैं। गाइस, आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो ये हमारा इंस्टॉल हो रहा है। तो गाइस, जैसा कि आपने देखा है ये हमारा इंस्टॉल हो चुका है। गाइस, ये कुछ इस तरह से दिखेगा। इसका इंटरफेस कुछ इस तरह से है। इसको जब हम ओपन करेंगे तो यहाँ पर नेक्स्ट मांगेगा और फिर नेक्स्ट मांगेगा। नेक्स्ट मांगने के बाद यहाँ से हमारा ये अलाउ करवाएगा। इसके बाद फिर ये एक बार फिर से अलाउ कराएगा। अलाउ कराने के बाद फिर से नेक्स्ट करेंगे और यहाँ से फिर ये परमिशन लेगा। परमिशन लेने के लिए हमारा इस तरह से एक टैब खुलेगा और हम इसको यहाँ से ऑन कर देंगे। यहाँ से ये फिर से जैसा अलाउ करता है फिर करवाएंगे और इसको बैक आ जाएंगे। यहाँ से मैं आप फिर से एक परमिशन मांगी, यहाँ से फिर से ओके कर देंगे और फिर बैक आ जाएंगे। और बैक आने के बाद ये हमारा कुछ इस तरह से दिखेगा। करना कुछ नहीं है, यहाँ पर वीडियो स्क्रीन डिफ़ॉल्ट पर हमें क्लिक करना है। यहाँ पर जब हम क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से खुलेगा। यहाँ पर ये पिक वीडियो फाइल, यहाँ से हम एक वीडियो को ओपन कर लेंगे। जी हाँ गाइस, आपको जो पसंद हो आप वो सॉन्ग लगा सकते हैं। मैं यहाँ से ये सॉन्ग लेता हूँ। यहाँ से इसको ट्रिमिंग भी कर सकते हैं, कट भी कर सकते हैं। जहाँ से आपको लगाना है वो आप लगा सकते हैं। मैं यहाँ से यहाँ सेव कर दूँगा और सेव करने के बाद यहाँ से हमारा ये आ चुका है। ये हमारा कुछ इस तरह से चलेगा, लेकिन ये गाइस फुल स्क्रीन में चलेगा। यहाँ पर ये छोटी स्क्रीन में दिखा रहा है। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हमारा ये किस तरह से दिखेगा। एक यारी यही अरदास है मेरी। वो मेरा सच तो आप देख सकते हैं गाइस, ये कुछ इस तरह से दिखेगा। आप अपनी मर्ज़ी का कोई भी सॉन्ग लगा सकते हैं।